नहीं बैठा रहा मैं। वेलकम और वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइज आज की वीडियो में आपने बहुत सारे लोगों ने कमेंट करा था अबाउट दी एग्जॉस्ट एज वेल एंड डीबी निकलवाने के लिए। तो आज हम फाइनली हमारे जो गाड़ी है हमारी ब्लैक बीस्ट में डीबी किलर्स निकलवाएंगे। एंड आई लेट यू नो कि बिफोर, पहले बात तो आपको एक काम करता हूँ कि मैं बिफोर का जो ऑडियो है वो सुनाता हूँ कि कैसे है अभी फ़िलहाल, एंड देन आफ्टर जब हम डीबी किलर्स निकलवा लें देन कैसा होगा। तो कैमरामैन शूट करो। फर्स्ट न्यूट्रल में डालना पड़ेगा। ओके। आज बाइक बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है बिकॉज बैंगलोर में कल बहुत ज़्यादा बारिश हुआ था, सो दैट इज़ वाई इट इज़ वेरी डर्टी। एंड जो मैं फर्स्ट वीडियो बनाने वाला था इट वाज नॉट अबाउट द डीबी किलर्स, इट वाज अबाउट द सेकेंड सर्विस, ताकि मेरी जो गाड़ी है वो भी क्लीन हो जाए। बट मैं वो एक क्लिप ऐड कर लूँगा जहाँ पे आपको पता चलेगा कि व्हाट हैपेंड देयर। सॉरी, मंडे मिलेगा क्या? क्यों? ओके। Show you the exhaust note of the bike as of now. Crazy audio guys. तो अभी फ़िलहाल यू कैन सी दैट इट स्टिल गिव्स अस अ लॉट ऑफ क्रैकल्स, बट गाइज ये जो मॉडिफिकेशन हम करने वाले हैं रिमूव करने के बाद जो डीबी किलर्स, उसके बाद जो क्रैकल्स हैं वो और ज़्यादा लाउड होंगी एंड बहुत ज़्यादा अच्छी आवाज़ आनी चाहिए। वीडियो एंड तक देखना बिकॉज आपको सारा डिटेल में प्रोसेस भी एक्सप्लेन करूँगा एंड वट एवर हैपन्स। लेट्स गो एंड स्टार्ट द वीडियो नाउ। तो गाइज अभी हम जा रहे हैं टूवर्ड्स तिरुमला स्टोर बिकॉज एक और अपडेट है। जो मैंने रोड ट्रिप करी थी फ्रॉम बैंगलोर टू येलगिरी, वापस आने के टाइम पे जो मेरे फॉग लैम्प्स है वो बिल्कुल भी नहीं चल रहे थे बिकॉज ऑफ अ लूज कनेक्शन। आई फील मोस्टली प्रॉबेबली बिकॉज ऑफ दैट, बिकॉज ये जो फॉग लैम्प्स है वो फ्लिकर हो रहे थे एंड वो बार बार आ रहे थे एंड फिर वापस से जा रहे थे, तो वो मोस्टली लूज कनेक्शन ही होगा। सो लेट्स गेट दैट फिक्स्ड एज वेल। A lot of you guys haven't watched the last video, last vlog जो हमारा बैंगलोर टू येलगिरी था, and I've beautifully explained in detail में मैंने explain करा कि YesD Roadster, how is YesD Roadster in terms of a very very long ride. So अगर से आप interested हो वो देखने में तो go ahead and ज़रूर से वो वीडियो चेकआउट ज़रूर करना। गरम गरम हवा छुड़ रही है ट्रैफिक में, मैं क्या ही बोलूँ। आई मीन आई कांट ब्लेम द बाइक। इतनी ट्रैफिक में तो ऑब्वियसली ओवर हीट होगी ही। कांस्टेंट गियर चेंज एंड ये सब क्या अर्जेंट है यार ये BMTC वालों का। ऑलमोस्ट नियर जेसी रोड गाइस, बस 1 ही किलोमीटर का दूरी पे है। भाई क्या करूँ मैं ट्रैफिक का, और ऊपर से ये गर्मी अलग, सारे टी शर्ट पे मेरा पसीना टपक रहा है, मतलब टिप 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 एंड सो फ्रिकिंग इरिटेटिंग। रोड में आपको बहुत सारे हेलमेट के स्टोर्स भी मिल जाएंगे। अगर से आपको हेलमेट के डिफरेंट वेरिएशंस चाहिए, बहुत सारे स्टोर्स हैं यहाँ पे। ये जो मेरा हेलमेट है, मेरा जो भाई का भी हेलमेट है वेगा का, वी गॉट इट फ्रॉम योर ओनली एट अ वेरी डिसेंट प्राइस। जो MRP है उसके हिसाब से वो नहीं जाते आपको, आप आराम से बार्गेन करके अच्छा सा डिस्काउंट भी ले सकते हो। तो बार्गेनिंग स्किल्स वाले बंदे को लेके जाना साथ में। ऑलवेज लेके जा रहे हैं मॉडिफिकेशन के लिए। तो गाइस वी फाइनली रीच्ड जेसी रोड एंड हमारा जो तिरुमला ऑटो एसेसरीज़ का दुकान है वो यहीं पे लेफ़्ट में रहना चाहिए बिकॉज लास्ट टाइम बैरिकेड की वजह से वो दिखा नहीं, बट आई गेस यहीं पे सामने होगा मेरे हिसाब से।
आ गए हैं। और एक चीज, इसके डीपी कलर निकाल सकती? हाँ, नहीं नहीं बैठा रहा मैं, खड़ा है नहीं। हाँ वो कर डालेंगे नहीं। इसका क्या है कि मैं अभी गया था लास्ट टाइम, पूरा लूज है भैया, मतलब ऑफ हो जाता ऑटोमेटिकली, फिर ऑन हो जाता, फिर ऑफ हो जाता, फिर ऑन हो जाता, उसकी मर्जी से चल रहा है सब पूरा। किल इसमें छे भैया, पूरा बराबर चल रहा है, हेडलाइट सब भी देखा मैं एक बार। अब आ रहा, देखो अब ऑन हुआ, लूज है बहुत, होना स्टार्ट हुआ था। वॉच नहीं, ये क्या भैया, ये निकाल, ये कट करना इसने क्या की खैरत भैया। तुम्हें भी वी आर जस्ट वेटिंग कि हमारी जो एससी रोस्टर, हमारी ब्लैक पीस का जो डिफिकल्ट का निकालने का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो। बट वी आर वेरी बिजी हियर बिकॉज इट्स अ वीकेंड, सैटरडे है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे हम बैठे हुए हैं। बट देखते हैं कब से स्टार्ट होगा व्हाटएवर प्रोसेस, एंड आपको मैं बताऊँगा। डालो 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 का भरोसा करे तो बहुत तो या गाइस, यहाँ पे बेसिकली आप देख रहे हो जो रिवेट्स हैं एससी रोस्टर में, मलिक भाई इज़ ट्राइंग टू गेट देम रिमूव्ड, वो कट कर रहे हैं, इवन इज़ ट्राइंग बाय हैमरिंग। ये बहुत मेहनत का काम है गाइस, एंड ऑल्सो ही ड्रिल्ड अ लॉट ऑफ टाइम्स, एंड ऑल्सो बहुत ज़्यादा हैमरिंग के बाद भी ये बहुत मुश्किल से नहीं निकल रहा था बिकॉज द रिवेट्स वर वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग। तो यहाँ पे हमने बहुत तरीके के इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करे, एंड देन ही ऑल्सो रिमूव्ड द एग्जॉस्ट कम्प्लीटली, एंड यहाँ से उनको अच्छा एक एंगल मिला, एंड दे वर ट्राइंग टू रिमूव एज ईजी एज पॉसिबल। फिर गाइस ये वाले क्लिप में आप देख सकते हो मलिक भाई इज़ ट्राइंग टू लूसन द एग्जॉस्ट, एंड वो रोटेट करना चाहते थे ताकि जो ड्रिल बिट है वो इजीली अंदर घुस सके, एंड जो हमारे रिवेट्स हैं वो इजीली रिमूव हो सके। सो मैं एक्सप्लेन करना चाहूँगा इन डिटेल, बट आप विजुअल देख के भी समझ सकते हो। इट वाज रियली रियली डिफ़िकल्ट एंड रियली रियली टायरिंग एज वेल, बट बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा था। ऑल ऑफ अस वी वर क्रैकिंग जोक्स, मेकिंग फ़न, एंड एक के बाद एक बंदा ट्राई कर रहा था कि ये कर ले फिर ये कर ले, लेकिन एंड में मलिक भाई ही कर पाए ये चीज़। क्या मेहनत लग रही, लेकिन ठीक मारो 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 भैया, गुल्लू कैंडी के मारा मारा। चेक आउट करो, दिस इज द डीबी किलर व्हिच इज इन द एसटी रोस्टर। ये गरम वाला भैया? नहीं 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 गरम है जर्रा। डीबी किलर। This is how the ESC roasters exhaust looks from the inside guys. एक में डालो भैया, एक में चेक करो, ऐसा रहा देखेंगे डिफरेंस। खतरनाक आवाज है। तो गाइस दिस इज बेसिकली हमने बस एक ही का निकाला अभी फिलहाल, एंड इट्स ऑलरेडी अ मेजर डिफरेंस। अभी ये इसका निकालेंगे ना तो इट विल बी रोरिंग गाइस, तो लेट्स सी। चलो निकालना है इसमें। दाल बनेगी नहीं, क्या बनेगा? बराबर है। निकल गा ब्रो, निकल गा, फुल मेहनत करेगा बाद निकल गा। बराबर है, हमारी बात हवा उठ ले गाड़ी। तो गाइस खतरनाक आवाज आ रही है।
rev man, rev. Yeah. Smart, bro. Right, हो गया है. आई एम नॉट श्योर इफ़ यू कैन अंडरस्टैंड द डिफरेंस ऑफ साउंड. बहुत ज़्यादा बेसी हो गई है गाइस गाड़ी. ऑलमोस्ट अगर से आपके पास एस टी रोस्टर है, आई वुड डेफिनेटली रिकमेंड कि आप DB किलर्स निकलवाएं, बिकॉज आपका जो साउंड है वो कम से कम 4 to 5x बढ़ जाता है एंड इट फील्स रियली नाइस. बेटर देन गेटिंग एन एग्जॉस्ट. व्हाट अ फ्रिकिंग साउंड गाइस. क्या ही मज़ा आ रहा है गाड़ी को चला के. अब आई मीन वहाँ पे हमने जब रेव करा था नियर द गराज एज वेल, प्रॉपर पॉप्स आ गए थे, बट द इंजन एंड द साइलेंसर नीड्स टू गेट अ लिटिल मोर हॉट, एंड उसके बाद मेरे हिसाब से और ज़्यादा अच्छी साउंड मिलनी चाहिए विद प्रॉपर पॉप्स एंड क्रैकल्स. लेट मी नो इफ़ यू कैन फील द डिफरेंस. थिंग गाइज, हमारा जो ये सारा DB किलर निकलवाने का प्रोसेस था, दैट कॉस्टेड मी अराउंड 500 रुपीज़, विच इज़ नॉट बैड. तो इफ़ यू हैव एनी मॉडिफिकेशंस दैट यू वांट टू डू ऑन योर बाइक्स, आप डेफिनेटली तिरुमला ऑटो एसेसरीज विजिट कर सकते हो. इट्स अ रियली गुड शॉप हियर इन बैंगलोर एंड बहुत अच्छे लोग भी हैं, तो दे विल डेफिनेटली हेल्प यू विद द बेस्ट पॉसिबल सर्विस. सो डेफिनेटली डू विजिट. टनल रन गाइज विदाउट द DB किलर्स. तो गाइस फाइनली मेरे को बताना कि हाउ डिड यू एंजॉय द न्यू एग्जॉस्ट नोट ऑफ हमारी ब्लैक बीस अल्ट्रा प्रो मैक्स. ये वाला नाम हमने अभी दिया है आफ्टर अ लिटिल बिट ऑफ मॉडिफिकेशन, और इस पे और काम करेंगे हम लोग. एंड बाय द वे, अगर से आपको भी कोई भी डाउट है रिगार्डिंग रिमूवल ऑफ द DB किलर्स या एनीथिंग रिगार्डिंग द बाइक एज वेल, लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन गाइस. आई एम ऑलवेज ओपन एंड 100% आई रिप्लाई टू ऑल ऑफ दीज कमेंट्स. दैट इज it for this video guys. अभी बहुत ज़्यादा थक गया हूँ. It took us around 2 to 3 hours to get all of this done. So till then, stay sexy, keep riding, and see you in the next video.